अगर आपको हड्डियों में दर्द, कमज़ोरी और जोड़ों का मसला है, तो च्यूकाल टैबलेट आपके लिए एक बेहतरीन टैबलेट है। ये कैल्शियम और विटामिन डी से भरपूर चबाने वाली गोली है, जो हड्डियों को मजबूत, दांतों को ताकतवर और जिस्म में कैल्शियम की कमी को पूरा करती हैं। खास तौर पर खवातीन, बुजुर्ग अफराद और कैल्शियम की कमी का शिकार लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। इसका इस्तेमाल नहायत आसान है। रोज़ाना खाने के बाद एक गोली चबाकर इस्तेमाल करें, क्योंकि ये निगलने की नहीं बल्कि चबाने वाली गोली है, ताकि जल्दी असर दिखाए। बेहतरीन नताइज के लिए रोज़ाना मुकर्रर वक़्त पर इस्तेमाल करें।